फ्रेंड्स, क्या कभी आपने ये सोचा कि एयरप्लेन्स को सिर्फ वाइट पेंट से ही क्यों पेंट किया जाता है? देयर आर 3 फैक्ट्स अबाउट इट। नंबर 1, वाइट पेंट लेस एब्जॉर्ब करता है सनलाइट को एज कम्पेयर टू अदर पेंट्स एंड ऐसा करने से एयरप्लेन्स के कैबिन की हीटिंग भी कम होती है। नंबर 2, वाइट पेंट का एक दूसरा बेनिफिट ये है कि हमें एयरप्लेन्स पे पड़े स्क्रैचेस और डैमेजेस ईजिली दिख जाते हैं। नंबर 3, वाइट पेंट लाइट इन वेट होता है एज़ कम्पेयर टू अदर पेंट्स। अगर प्लेन की पूरी बॉडी पर बेसिक वाइट पेंट का इस्तेमाल करें तो पेंट का वेट अप्रॉक्सीमेटली 25 किलो तक पहुंच जाता है और वहीं दूसरे पेंट्स का वेट 250 किलो से भी ऊपर चला जाता है। और अगर प्लेन का वेट ज़्यादा होगा तो ज़्यादा फ्यूल खर्च होगा और जिसके कारण कंपनीज़ को फ्यूल पर ज़्यादा खर्चा करना पड़ेगा।